हाय गाइस, एमए मेडिसिन नॉलेज चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको चुप डीएक्स कफ सिरप के बारे में बताऊंगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, चुप डीएक्स कफ सिरप 2 कॉम्बिनेशन से बना हुआ है। फर्स्ट डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg, सेकेंड क्लोरफेनामाइन मिलेट 2 mg इच 5 ml से बना हुआ है। और ये दवाई जैसे कि आप देख सकते हैं, एकम्स ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया गया है और एबॉट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा मार्केटिंग किया गया है। और इस दवाई की कीमत 69 रुपये 47 पैसे पर पीस है। सो गाइस, इस दवाई का प्रयोग सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है और इसके अलावा बहती नाक, बंद नाक, बार बार छींक आना, गले में खराश, आँखों से पानी आना और सर्दी जुकाम के इलाज में भी इस दवाई का प्रयोग कर सकते हैं। अब मैं इसके साल्ट के बारे में बताऊंगा। डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड साल्ट कैसे काम करता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड एंटीट्यूसिव ड्रग्स ग्रुप में आता है। ये मस्तिष्क में खांसी की केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी में राहत पहुंचाता है। और क्लोरफेनामाइन मिलेट साल्ट कैसे काम करता है। क्लोरफेनामाइन मिलेट एंटीहिस्टामाइन ड्रग्स ग्रुप में आता है। ये शरीर में एलर्जिक लक्षणों को पैदा करने वाले पदार्थ हिस्टामिन के कार्यों को रोककर खुजली और एलर्जी विकार में राहत पहुंचाता है। सो गाइस, इस दवाई के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि पेट दर्द, उल्टी, उबकाई, सुस्ती, मुंह सूखना, भूख कम लगना और थकान हो सकते हैं। यदि इस प्रकार की कोई भी समस्या हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवाई को लेने से पहले कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए, जैसे कि हार्ट, लीवर, किडनी, स्टोमक अल्सर, अल्कोहलिक डिजीज़ वाले पेशेंट और गर्भवती महिलाएं और स्तनपान करवाने वाली महिलाएं इस दवाई को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। सो गाइस, डोज के बारे में बात करें तो डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड 0.5 mg पर kg के हिसाब से दे सकते हैं दिन में 2 बार। और क्लोरफेनामाइन मिलेट 0.25 mg पर kg के हिसाब से दे सकते हैं दिन में 2 बार खाना खाने के बाद। और ये दवाई बच्चे को, जिसकी उम्र 7 महीने से 3 साल तक के बच्चे को 2.5 ml दिन में 2 या 3 बार और 4 साल से 11 साल तक के बच्चे को 5 ml दिन में 2 या 3 बार और एडल्ट पेशेंट को 10 ml दिन में 2 या 3 बार दे सकते हैं खाना खाने के बाद। सो गाइस, आपको इन्फॉर्मेशन कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए। धन्यवाद।